जिंदाबाद नेताजी, जिंदाबाद नेताजी, जिंदाबाद नेताजी। अरे आइए नेताजी, आइए आइए। नेताजी, हमारे गांव में बहुत समस्या है। हाँ बताइए क्या समस्या है? नेताजी मेरी समस्या सुनिए। लड़कियां पहले बोलेगी, तुझे पता नहीं लेडीज फर्स्ट। नेताजी, हमारे गांव में एक भी पार्लर नहीं है। अच्छा, मैं गांव में पार्लर खुलवा भी दूंगा तो भी तुम खिबड़ी लगोगी। लेकिन रुक जाओ, फिर भी फोन करता हूँ। हेलो, हाँ गांव में 4-5 पार्लर खुल जाना चाहिए। ठीक है, खुल जाएंगे पार्लर। नेताजी अब मेरी सुनिए आप। पहले बड़े बोलेंगे, बड़ों की समस्या सुनने थे पहले, बीच में बोलने लगा। बोलो। नेताजी, हमारे गांव में बिजली भी नहीं है। अच्छा, हाँ गांव में बिजली के 10-20 खंबे लग जाना चाहिए। हाँ लग जाएंगे, ठीक है। नेताजी अब मेरी सुनिए आप। अरे तेरे को बीच में